तो ये सब माशाल्लाह ए चारों दान ते चले गए। और मैं भी ये मार्केट वाला एक सवाल पूछना कि ये सारे जानवर भी तुसा भी करोड़ों रुपए दे बेचे। यार मेरी बात सुनो, मेरा ये भांजा मेरे से व्यापार नहीं है, इसका शौक है, ठीक हो गया। मैं सोचा ये जावा जरा मार्केट से चला के, ये मुझे पूछने का मुझे बोलो। मैं इसलिए पूछा कि अगला जो जवाब मेरा वो ये है, बार बार मैं एक चीज़ बोलता हूँ, जो शौक करता है ना वो शौकीन बंदे की इज्जत भी करता है। बस इतना सा। वो पहले वाला सवाल थोड़ा सा वो था तल्ख, लेकिन उसका जवाब जो था ना वो ये है कि शौकीन बंदा ही इसको समझ सकता मुझे ये नहीं पता। लेट